भारतात पहिल्या लोगोचे सीए सर्कलचे धुळे शहरात मोठ्या दिमाखात उद्घाटन याबाबत वृत्ताचे की धुळे शहरातील धुळे शहरातील नूतन महापालिकेच्या प्रशासकीय इमारती समोरील चौकात सी ए सर्कल उभारण्यात आले असून या सर्कलचे मोठ्या दिमाकात उद्घाटन करण्यात आले यावेळेस आय सी आय एचे अध्यक्ष सी ए अनिकेत तलाटी यांच्या हस्ते सदर व मनपा आयुक्त अमिता दगडे पाटील महापौर प्रतिपदा चौधरी यांच्या उपस्थितीत सदर उद्घाटन करण्यात आले तर यावेळेस सी ए पुरुषोत्तम खंडेलवाल सी ए पियुष चाजेड सी ए दुर्गेश काब्रा सी ए उमेश शर्मा सी ए अर्पित काब्रा सी ए अंकित राठी सी ए रचेंद्र एल मुंदडा सी ए विशाल शर्मा अंचलिया सी ए सागर गर्ग सी ए गोविंदा अग्रवाल सी ए निलेश अग्रवाल आधी सर्व मान्यवरांच्या उपस्थितीत सदर हा कार्यक्रम पार पडला तर भारतात सीए सर्कलच्या पहिल्या लोगोच या ठिकाणी धुळे शहरात प्रथम मान हा भारतातून धुळे शहराला मिळाला असून या सीए सर्कलचे उद्घाटन आज मोठ्या दिमागात उद्घाटन करण्यात आले तर यावेळेस एकच फटाक्यांची आशिषबाजी करत जल्लोष व्यक्त करण्यात आला गुड़ले शहर में इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑफ इंडिया की गुड़ले शाखा जो डब्ल्यूएससी की एक ब्रांच है उनके तहत और इंस्टीट्यूट के सपोर्ट से गुड़ले के एक सेंट्रल एरिया में इस स्क्वायर का ओपनिंग किया गया है इसमें आप देख सकते हैं सीए इंडिया का लोगो जिसमें भारत के ट्राई कलर का समावेश किया गया है इसे लॉन्च इसी साल किया गया था और यह पूरे भारत का पहला सर्कल है इस ये नया लोगो लगा है तो मैं पूरे बहुत बहुत बधाई देता हूँ और मैं खास अभिनंदन करना चाहूँगा महानगर पालिका का कमिश्नर मैडम मेयर मैडम और सभी लोगों का जिन्होंने बहुत सहयोग दिया है जिससे इतना सुंदर और भव्य सर्कल हर धूल में बना है माई कॉम्प्लीमेंट्स टू द एंटायर मैनेजिंग कमेटी डब्ल्यू एर सी टीम एंड ऑफकोर्स महानगर पालिका की टीम को मुझे पूरा विश्वास है कि यहाँ से जब भी लोग जाएंगे दो चीजों से प्रेरित होंगे एक है सुंदर धूल स्वच्छ धूल शहर को सुंदर और स्वच्छ रखेंगे और दूसरा चार्टर्ड अकाउंटेंसी का जो कोर्स है धूड़े शहर में और पॉपुलर होगा आज की तारीख में भी ये सबसे किफायती और अच्छा कोर्स है और मैं चाहूँगा कि धूड़े ही नहीं और पूरे महाराष्ट्र से और भी बच्चे जो कॉमर्स कर रहे हैं वो इसे देख के सी करने के लिए प्रेरित हो। यही हमारी उद्देश्य था और इसीलिए हमने इस सर्कल का उद्घाटन किया है मैं सभी धुड़े वासियों को फिर से एक बार बहुत बहुत बधाई देता हूँ